क्या कभी आपने सोचा है कि आपके मुंह के अंदर से आखिर आवाज आती कहां से? अगर नहीं पता तो जानकर आप भी शॉक हो जाओगे। इस इमेज को ध्यान से देखो, जिसमें दिखाया गया है कि आपके मुंह से डिफरेंट आवाज कौन से पार्ट से आती है। जैसे स्पाई, बेबी और मैन जैसे आवाज हैं आपके लिप्स से निकलते हैं, और ओहो, हैप्पी और सिंग जैसे साउंड आपके गले के बिल्कुल अंदर से आते हैं। वीडियो को रोक के आप खुद ट्राई करके देख सकते हो। और जब सब्सक्राइब बोलते हैं तो आवाज कहाँ से आती है, ये तो भाई आप ही फिगर आउट कर लो। वैसे इसी बात पे सब्सक्राइब मार देना।